चलो मैं मानता हूं मेरा बाप पहली बार फ्लाइट में बैठा, इंसान को कुछ नहीं पता, उसको चुप रहना चाहिए। एयर हॉस्टेस आई, इनसे कह रही सर सैंडविच के खाएंगे बेटा, कितने का? उसने बोला 370, उसको डांट दिया लेके। इतना महंगा सैंडविच बेच रही है, वो डर के कह रही 40,000 फीट पे सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। सर महंगा तो होगा ही, तो उससे कह रहे पैसे लैंड करके ले लेना। हम कौन सा 20,000 फीट के बाद उतर जाएंगे? मुझे बेइज्जती महसूस हो रही, मेरे दिमाग में बैंकॉक चल रहा है, थाईलैंड चल रहा है, मसाजें चल रही है। एयर हॉस्टेस घूमी, मुझसे कह रही सर सैंडविच, मैंने कहा मैं तो वहीं जाके कराऊंगा।